हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि फ़ोन पर बात करते समय स्पीकर ऑन करते हैं तो आवाज़ नहीं जाता है, सही से बात नहीं हो पाती है। तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऐप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं उस सेटिंग में आप आ जाएंगे। इसी सेटिंग्स में आना है और अब थोड़ा नीचे आकर फ़ोन वाले ऐप को खोजना है। तो यहाँ पर है फ़ोन वाला ऐप, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और फोर्स स्टॉप कर देना है। फिर यहाँ पर ऑप्शन है स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर क्लियर डाटा का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। ऐसा करने से नंबर भी डिलीट नहीं होगा। फिर वापस आना है होम स्क्रीन पर। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। जो फ़ोन वाला ऐप है जिससे फ़ोन लगाते हैं, इस ऐप पर कुछ सेकंड के लिए टच करके रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है। तो यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ से फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर सकते हैं, मैंने अभी कर रखा है। फिर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज पर क्लिक करके यहाँ से क्लियर डाटा भी कर सकते हैं। इतना जैसे ही कर लेते हैं, फिर अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। अब जो प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी। तो गाइस, उम्मीद है आप भी ठीक कर पाएंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। धन्यवाद।